हेलो फ्रेंड्स, प्रेमलता चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आलू पकौड़ा बनाएंगे। उसके लिए हमें क्या सामग्री चाहिए, आइए देखते हैं। आलू हमने उबाल के मैश कर लिया है, 5-6 आलू उबली हुई है। इसी तरीके से हमने छील के उसको मैश कर लिया है। बेसन चाहिए हमको, 1 कटोरी बेसन है। आमचूर पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर है। नमक स्वाद अनुसार लेना है। जीरा पाउडर है। पानी चाहिए और हरी धनिया चाहिए। आलू हमने मैश कर लिया है। अब हमें बेसन को पहले घोलना है, घोल बनाना है बेसन का। नमक डालना है इसमें स्वाद के अनुसार। थोड़ा लाल मिर्च पाउडर डालना है। पानी पहले थोड़ा सा डालना है। अच्छी तरीके से फेंट लेना है, बिल्कुल इसमें गांठें ना रहें। थोड़ा सा पानी और डालेंगे। गाढ़ा बटर बनाना है इस तरह के, देखिए इस तरीके से बनाना है। बेसन हो गया है, फिट गया है। हम आलू में मैश करेंगे, सब सामान डालेंगे। थोड़ा सा जीरा हम डालेंगे, 1 चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर है। आमचूर पाउडर 1 चम्मच डालेंगे। लाल मिर्च डालेंगे आधा चम्मच। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। सबको मिलाना है, मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा धनिया डाल देंगे। मैश हो गया है, इसको हम अलग रखेंगे। इसमें थोड़ी सी हम हल्दी मिलाएंगे। आलू के छोटे छोटे बॉल बना लेंगे इस तरह से। इस तरीके से छोटे छोटे बॉल बना लेंगे। इसको डिप करना है इसमें। इस तरह से बॉल बना लेना है। हमने बॉल बना लिया है, बेसन वाले बर्तन में डाल लेंगे इसको। इस तरह से, इसी तरीके से सबको डाल के मिक्स करना है ऐसे। फिर इसको हम डिप करेंगे। तेल गरम हो गया है, एक बार चेक कर लेते हैं। तेल गरम है, अब हम डीप फ्राई करेंगे। इस तरह से डाल के डीप फ्राई करना है। इसको पलट लेंगे। इसी तरीके से पलट लेना है सब। दोनों तरफ से सीख गया है। अब इसको हम निकाल लेंगे, इस तरीके से निकाल लेंगे। सब आलू पकौड़े तल लेंगे इसी तरह के, सब डाल के।
तो हो गया है, इसको निकाल लेंगे। बहुत अच्छा हुआ है, फूल के बड़े बड़े हो गए हैं, खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा। आलू पकौड़ा बहुत अच्छा लगता है, बहुत टेस्टी लगता है। इसको सर्व करेंगे हम। आलू पकौड़ा सर्व करने के लिए तैयार है। मैंने सॉस के साथ सर्व किया है, चटनी के साथ भी खा सकते हैं और टमाटो सॉस के साथ भी खा सकते हैं। ये मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट भी करें। धन्यवाद।